एक घने हरे भरे जंगल में सूरज की किरणें पेड़ों से झांक रही थी। यहीं रहता था जंगल का राजा शेर। लेकिन एक ये दिन आवाज कैसी थी? शेर शिकारी के जाल में फंस गया। मुझे बचाओ। डरिए मत, मैं मदद करूंगा। तुम छोटे हो लेकिन बहुत बहादुर हो। मदद करना अच्छा लगता है। कुछ दिन बाद मौसम दर मौसम बदलते गए। दोनों की दोस्ती बनी रही, लेकिन एक नई मुसीबत आ गई। ओह, ये किसके खर्राटे हैं? शेर दादा, भालू अंकल के खर्राटे बहुत तेज हैं। चलो इस समस्या का हल ढूंढते हैं। क्या हुआ? तुम्हारे खर्राटों से सब परेशान हैं। था कि मेरे खर्राटे इतनी परेशानी दे रहे हैं, लेकिन ये जड़ी बूटियां आजमाइए, इससे सांसें शांत रहेंगी। ठीक है, कोशिश तो करता हूँ। अरे वाह, ये तो सच में काम कर रहा है। वाह, काम कर गया। दोस्ती ताकत है और समझदारी समाधान। और मदद सबसे बड़ी जादू। अब वो तीनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। इस तरह हमने सीखा, छोटा हो या बड़ा, मदद हमेशा लौट कर आती है। धन्यवाद।